अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, योदा 1700 2.2। इसमें कोई नॉइज़ आ रही है थोड़ी सी, चेक करेंगे। अभी ट्राई लगाएंगे हम गाड़ी को, अभी ट्राई लगा के बताएंगे आपको भी। सिगरेट इसमें नॉइज़ आ रही है गाड़ी में, ये सुनाई दे रही होगी आपको। जब एक्सीलेटर स्लो कर रहे हैं तब नॉइज़ आ रही है इसमें, ये वाली नॉइज़। एक्सीलेटर जब स्लो करते हैं तब नॉइज़ आती है इसमें। अभी चेक करेंगे हम, इसको खोल के चेक करते हैं। अभी इसमें नॉइज़ आ रही है गाड़ी में, चेक करते हैं। अभी गाड़ी स्टार्ट है हमारी, तो नॉइज़ आ रही है इसमें, लग रहा है टर्बो में से आ रही है। ये एक्सीलेटर दिवे, टर्बो में से आवाज़ लग रही है मेरे को। अभी चेक करते हैं इसको, क्या फॉल्ट है इसका, कहाँ से नॉइज़ आ रही है। कर स्टार्ट बिना रेस। गियर के ऊपर पट्टी होती है, ये वाली इसका साउंड आ रहा है पट्टी का। ये गियर के ऊपर जो पट्टी लगी हुई है, इसी पट्टी का साउंड है। गियर बॉक्स के ऊपर जो पट्टी लगी हुई है, इसका साउंड आ रहा है। ये वाली इसको पकड़ूंगा मैं, अभी साउंड बंद हो जाएगा। ये देख सकते हो आप, इस पट्टी का आवाज़ आ रहा है। क्या कर बात, इस पट्टी का आवाज़ आ रहा है। अभी खोलेंगे इस पत्ती को, देखेंगे इसमें क्रैकिंग तो नहीं है इस पत्ती में, चेक करेंगे। बस यही फॉल्ट है इसका, फॉल्ट मिल गया इसका, यही फॉल्ट है इसी पत्ती का। ये पत्ती टूटी हुई है इसकी, गियर के ऊपर शील्ड होती है इसकी, ये देख सकते हो आप, ये टूटा हुआ। नॉइज़ बहुत बुरी आ रही थी इसकी चलाने में, जो एक्सीलेटर जब हम छोड़ रहे थे बहुत बुरी नॉइज़ आ रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे टर्बो कोर फंस रही है, मगर टर्बो बिल्कुल ओके है। टर्बो चेक किया हमने, तो इसकी ये पत्ती जो है, इसका काम हुआ है। अभी तो फ़िलहाल हम इसको निकाल ही देंगे, इसको नहीं फिट करेंगे अभी, बाद में इसको वेल्डिंग वगैरह लगा के तो फिट कर देंगे इसको। वैसा कोई इतना ज़रूरी भी नहीं है इसको फिट करना, इसको बाहर ही निकाल देते हैं। इसका ऐसा इतना कोई चक्कर नहीं है इस पत्ती का। एक गियर के ऊपर लगी होती है, शील्ड ऊपर लगी होती है गियर के ऊपर, बाकी बिल्कुल ओके है। बाकी फिटिंग कर दी हमने, गाड़ी स्टार्ट है। अभी ट्राई मारेंगे, कोई साउंड तो नहीं आ रहा, ऐसे एक्सीलेटर देने से भी नहीं आ रहा साउंड। अभी बिल्कुल कोई साउंड नहीं आ रहा, पहले बहुत आवाज़ आ रही थी इसकी। अभी ट्राई लगाते हैं, ट्राई लगा के देखते हैं, चेक करते हैं इसको। मोबाइल अभी कोई नॉइज़ नहीं आ रहा है इसमें, गाड़ी ओके हो गई है। बस इसी पत्ती की आवाज़ थी, पत्ती टूट गई हुई थी, इसी की नॉइज़ आ रही थी। अभी बिल्कुल चलने में बिल्कुल ओके है गाड़ी।